गरियाबंद से खबर है। शिक्षा विभाग की बड़ी लापरवाही दिखी। छात्राओं को बांटने वाली साइकिल बारिश में खराब हो रही है। हाई स्कूल मैदान में पानी भरा हुआ है। हायर सेकेंडरी स्कूल मैनपुर का मामला है, जहां बच्चों को देने वाली साइकिल पड़े पड़े सड़ रही है, लेकिन बच्चों को दी नहीं जा रही। गरियाबंद में ये शिक्षा विभाग की बड़ी चूक है, लापरवाही है, और पहली बार नहीं। देखिए आप, लाखों रुपए कीमत की साइकिलें हैं जो बांटी जानी है, वितरित की जानी है। बच्चों को स्कूल आने जाने में दिक्कत ना हो, लेकिन ये बच्चों को मिल पाती, उनके काम आती। ऐसा नहीं हो रहा। ये पड़े पड़े कबाड़ में तब्दील हो रही। नई की नई चीज कबाड़ बन रही है।